दोस्तों ये लड़का हर दिन रास्ते के बीच में कमाल कमाल के पेंटिंग बनाकर इनके सभी दोस्त को हैरान कर देते हैं। लेकिन दोस्तों आज ये लड़का अपने गर्लफ्रेंड को हैरान करने वाले है, क्योंकि आज इसका गर्लफ्रेंड गाड़ी लेके आज इसी रास्ते से अपने घर जाने वाली है। और ये लड़का इसी बात का फायदा उठा के अपने गर्लफ्रेंड को डराने के लिए रास्ते के बीच में जली हुई लकड़ी और कोयले की मदद से कुछ ही मिनटों में रियलिस्टिक तरीके से टूटा हुआ रोड बना के तैयार कर देती है, जिसे देखने के बाद तो ऐसा लग रहा है सचमुच रास्ते बीच में से टूटी हुई है। पूरे पेंटिंग को अच्छी तरीके से बनाने के बाद ये लड़का जल्दी से जाकर झड़ियों में छुप जाता है और इसकी गर्लफ्रेंड के आने का वेट करती है। थोड़ी देर बाद लड़के के गर्लफ्रेंड आने लगती है, लेकिन आगे जैसे लड़की के साथ जो हुआ वो देख के आप भी हैरान हो जाओगे। लेकिन वो देखने से पहले अगर एक तरफ पैसे और एक तरफ आपके माँ दोनों पानी में डूब रहे हैं तो आप किसको बचाओगे? जो माँ को बचाओगे। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। लास्ट में रुक जाती है।